क्या आप सर्दी, खांसी, जुकाम, गला ख़राब, छाती में घरघराहट जैसी समस्याओं से पीड़ित हैं? तो आप ये होम रेमेडी को अप्लाई करें। इसके लिए आपको करना क्या होगा, चुटकी भर दालचीनी पाउडर, आधा चम्मच हनी, इनको मिक्स कर लीजिए और गुनगुने पानी से इसको लीजिए। इसको आपको दिन भर में 3 बार लेना होगा और कम से कम 3 दिन इसको लीजिए। आप देखेंगे जो आपकी समस्याएं हैं जड़ से ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि ये दोनों कॉम्बिनेशन एंटीवायरल, एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल होता है। लेकिन सावधानी, जिन लोगों को डायबिटीज़ यानी मधुमेह हो वो इसको नहीं लेंगे। धन्यवाद। नमस्ते।